بالله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد جو آج کا میرا موضوع ہے وہ یہ ہے کہ شریعہ کمپلائنٹ انویسٹمنٹ کی امپورٹنس, یعنی کہ اگر ہم سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں تو اگر ہم شرعی تقاضوں کو بھی ملحوظ خاطر رکھیں تو اس کی کتنی اہمیت ہے, تو یہ میں آج آپ کو بیان کرنا چاہتا ہوں. آپ جیسے ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے بطور مسلمان ہمارے اوپر کچھ ذمہ داریاں عائد کی ہیں, اور وہ ذمہ داریاں یہ ہیں کہ ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ پر جو قرآن پاک نازل ہوا اس کی ہم پوری طریقے سے فالو اپ کریں اور اس کو مانیں, اس کے اوپر عمل کریں, اور ہم ہر چیز میں اپنی زندگی کو عبادت بنا دیں. اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا کہ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون, میں نے انسان اور جنات کو صرف عبادت کے لیے پیدا کیا. اب ایک مطلب تو اس کا یہ ہے کہ آدمی جس کو ہم ظاہری طور پر صرف عبادات سمجھتے ہیں وہی کرتا رہے اور دنیا کا کوئی کام نہ کرے, لیکن ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا کہ وَلَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ, کہ تمہارے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں ایک بہترین نمونہ ہے. تو ہم نے یہ دیکھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شک بہت عبادتیں اور نوافل اور روزے اور تمام جو ارکان ہیں عبادات کے وہ بہت بہترین طریقے سے انجام دیے, اس کے ساتھ ساتھ آپ نے معاشرتی زندگی, آپ نے معاملات, تجارت, اپنی سیاست جو بھی کی وہ اس طریقے سے کی کہ اس کے لیے ایک ماڈل بنا دیا تاکہ ہم اس کو آسانی کے ساتھ پیروی کر سکیں. تو اسی میں ایک بہت ہی اہم چیز ہے, وہ ہے انسان کی تجارت اور کسب حلال اور مال کمانا. تو اس کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں کچھ گائیڈ لائنز دی. بہت سی باتیں بعض اوقات ایک انسان کی جو نارمل سینسز ہیں اس کو نہیں دیکھ پاتے کہ کون سا اکانومک سسٹم یا مالیاتی نظام یا اقتصادی نظام فائدہ مند ہوگا, اور اس کے لیے ہم لوگ مختلف ایکسپریمنٹ کرتے رہتے ہیں. چنانچہ ایک زمانہ آیا کہ لوگوں نے مساوات کا دعویٰ کر کے سوشلزم وجود میں لائے اور اس کو ایجاد کیا, لیکن بعد میں وہ ایک چونکہ بالکل ایک غیر فطری نظام تھا تو وہ فیل ہو گیا. اور یہ دراصل سوشلزم آیا تھا ایک کیپٹلزم کے مد مقابل جو سرمایہ دارہ نظام ہے, کہ اس کے اندر جو خرابیاں پیدا ہو رہی تھیں جس کے ذریعے جو مالدار لوگ ہیں وہ مال زیادہ زیادہ مالدار ہو رہے تھے, تو اس کی وجہ سے یہ سوشلزم آیا تھا. تو یہ سب لوگ اپنے اپنے دماغوں سے اس کی پریکٹس کر رہے ہیں, ایکسپریمنٹ کر رہے ہیں, لیکن بہت سی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ انسان کی عقل جو انسان کے سینسز کے ذریعے سے انسان کو ادراک ہوتا ہے وہ کسی چیز پر پہنچنے سے قاصر ہوتی ہے. ایسے موقع پر ایک وحی الہی کی ضرورت ہوتی ہے اور ڈیوائن لاء کی ضرورت ہوتی ہے جو ہمیں گائیڈ لائن دیتی ہے کہ دیکھو یہ چیزیں تمہارے لیے حلال ہیں اور یہ حرام ہیں. تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اسی وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ نے جو قرآن پاک فرمایا وما ارسلنا کا اللہ رحمت للعالمین, کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا گیا ہے, وہ یہی وجہ ہے کہ اگر ہم اس شریعت کی تمام چیزوں پہ عمل کریں ایمان کے ساتھ, تو اور ویسے بھی اگر انسان عمل کرے تو اس صورت کے اندر ہر صورت کے اندر کامیابی ہی کامیابی ہے. اب جیسے مثال کے طور پہ تجارت کے اندر بہت ساری چیزیں جو ہمیں سکھلائی گئیں, حالانکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک امی تھے, پڑھنا لکھنا نہیں جانتے تھے, لیکن اس کے باوجود ایسی ٹیکنیکل باتیں بتلائیں جو کہ ایک عام آدمی نہیں کر سکتا. تو اس سے یہی پتہ چلتا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر وہی نازل ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے یہ بتلایا کہ بھائی دیکھو اس طرح کی ٹرانزیکشن نہیں کرنا. مثال کے طور پہ سود نہیں کھانا, سود نہیں کھلانا, یا قمار کی ٹرانزیکشن ہے, یا میسر کی ٹرانزیکشن ہے,
या गैमलिंग की ट्रांजेक्शन है या शॉर्ट सेलिंग है या फ्यूचर है या फॉरवर्ड है, तो ये जो ट्रांजेक्शन है इसके बारे में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही बतला दिया था कि ये काम नहीं करने। तो जो बाकी जो तिजारत है उसके बारे में अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि अहल्लल्लाहुल बैय व हर्रम अर्रिबा, कि अल्लाह ताला ने तिजारत को हलाल करा दी, लेकिन कुछ चीज़ें बतला दी कि ये काम नहीं करना, इससे फसाद फैलेगा। तो इसीलिए इस सिलसिले में मैंने थोड़ी सी आप लोगों के सामने, ताकि इसकी अहमियत वाजह हो कि कितनी ज़रूरत है इस बात की कि हम सब लोग इसकी तरफ तवज्जो दें। हम जाते हैं मुख्तलिफ ममालिक में, यूके में और यूएस में और मुख्तलिफ कंट्रीज़ में, वेस्टर्न कंट्रीज़ में, तो हम देखते हैं कि वहाँ पर चूँकि लोगों के पास ऐसे रिसोर्सेज नहीं हैं कि वो इन्वेस्टमेंट शरिया कंप्लाइंट तरीके से कर सकें, तो वो अपने एक्सेस जो उनकी लिक्विडिटी होती है या कैश या सेविंग वगैरह होती है, तो वो उसको कहीं ऐसी जगह डिप्लॉय नहीं कर सकते कि जिससे कि वो हलाल इनकम कमा सकें। बल्कि अगर वो करंट अकाउंट में भी रखते हैं किसी सूदी बैंक के, तो दरहकीकत वो सूदी बैंक की एक तरीके से मुआवनत कर रहे होते हैं। लिहाजा कोशिश ये करनी चाहिए कि ऐसी जगहों पर इंतखाब किया जाए अपनी सेविंग का, सेविंग करने का, कि जो हलाल तरीके हों। और आपको ये मालूम है कि सेविंग करना भी सवाब है, यानी कि इंसान को सारा का सारा पैसा सदका कर देना या निकाल देना, ये कहीं भी किसी भी जगह पर नहीं कहा गया। एक हदीस में आता है हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर तुम्हारा इंतकाल इस हालत में हो कि तुम अपने वरासा को मालदार छोड़कर जाओ, ये कहीं ज़्यादा बेहतर है उससे कि वो तुम इस हाल में छोड़कर जाओ कि वो दूसरों के मोहताज और दस्तगीर हो। तो ये उसी वक्त हो सकता है जब आदमी सेविंग करेगा। तो सेविंग करना ज़रूरी है और इंसान को किसी वक्त भी उसकी ज़रूरत पड़ सकती है। तो लिहाजा इंसान को सेविंग करना और फिर सेविंग को उसको लगाए रखना तिजारत में, ये भी ज़रूरी है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अपने माल को आइडल मत छोड़ो, बेकार मत छोड़ो, कहीं ऐसा ना हो कि उसकी सदकात और ज़कात अदा कर करके वो ख़त्म हो जाए। इसी तरह यतीम के माल के बारे में फरमाया कि उसके माल को भी अगर तुम उसके गार्जियन हो, अला मन वल्लिय यतीमन फलहू माल फलयतजिर फी मालिहि लिकै ला याकुलहु सदका, कि अगर तुम किसी यतीम के गार्जियन हो तो तुम उसके माल को तिजारत में लगाओ, किसी अच्छी जगह पर सेविंग जगह किसी अच्छी जगह पर सेविंग करो, ताकि ऐसा ना हो कि उसको सदका और ज़कात अदा कर करके वो माल ख़त्म हो जाए। तो यहाँ पर भी मैंने जो हदीस आपके सामने जिक्र की है वो यह है, और कुरान पाक की आयत जिक्र की है कि सबसे पहले जो हदीस है वो यह है कि इन्नल्लाह तय्यिबुन और ला यक़बलु इल्ला तय्यिबुन, अल्लाह ताला बहुत पाकीज़ा है और पाकीज़ा चीज़ को पसंद करता है। यानी गोया कि जो हराम इनकम है वो एक तरीके से नापाक चीज़ है, इम्प्योर चीज़ है। तो और फिर आगे फरमाया कि इन्नल्लाह अमरल मोमिनीन बिमा अमर बिल मुरसलीन, कि अल्लाह ताला मोमिनों को भी उसी चीज़ का हुक्म देता है जिस चीज़ का नबियों को हुक्म दिया। फिर आगे कुरान पाक की आयत आई है या अय्युह रसूल कुलू मिनत तय्यिबात वअमलू सालिहा, ए ईमान वालों, ए रसूलों, खाओ तय्यिबात में से, पाकीज़ा चीज़ों में से और नेक काम करो। और आगे इरशाद फरमाया या अय्युल्लज़ीना आमनू कुलू मिनत तय्यिबात मा रज़क़नाकुम, तुम खाओ उन तय्यिबात में से जो तुम्हें अल्लाह ताला ने रिज़्क़ के तौर पर हमें दिया है, जो जो हमने तुमको दिया है। तो गोया के इंसान उन चीज़ों को खाए जो उसके लिए तय्यिब हों, और तय्यिब हमारे दादे अब्बा हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब रहमतुल्लाह, जो मुफ्ती आज़म पाकिस्तान भी थे, पाकिस्तान के बानियान में से थे, तो वो फरमाते हैं कि माल को बाज़ औक़ात एक जगह कहा गया कि तुम्हारे लिए ये एक दुश्मन है, एक फितना है, और दूसरी जगह कहा गया ये पाकीज़ा है और बड़ा फ़ज़ल है। तो बज़ाहिर तज़ाद नज़र आता है इसमें, तो उन्होंने लिखा है कि ये तज़ाद इसलिए उन लोगों को नज़र आता है कि जो उसकी फहम नहीं रखते। अगर वो समझें कि अगर इस माल को हलाल तरीके से कमाना है और हलाल नीयत से इसको खर्च करना है, तो फिर वही माल उसके लिए पाकीज़ा है, वही उसके लिए फ़ज़ल है, वही उसके लिए तय्यिब चीज़ है। लेकिन अगर उसको हराम तरीके से कमाना है, सूदखोरी के ज़रिए से, रिश्वत के ज़रिए से, ख़यानत के ज़रिए से, किसी और ज़रिए से, तो वो उस सूरत के अंदर वही माल उसके लिए दुश्मन है और वही उस माल उसके लिए फितना बन जाता है। लिहाजा हमें इस बात की कोशिश करनी चाहिए कि हम तय्यिबात ही खाएँ और तय्यिबात से ही उस पर अमल करें। दूसरी जो हदीस है वो ये है कि हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु से इरशाद है, मरवी है कि तलबु कस्बिल हलाल फ़रीज़तुन मिन बादिल फ़राइज़, कि हलाल रोज़ी कमाना फ़र्ज अदायगी के बाद ये भी एक फ़र्ज़ है। यानी जिस तरीके से आप नमाज़ें पढ़ते हैं, तो नमाज़ों के साथ साथ ये रोज़ी कमाना भी एक फ़र्ज़ है और इसका भी बहुत सवाब है।
कई सारी इसके बारे में अहादीस हैं कि अत्ताजरुल अमीन मान नबीन व सिद्दीकीन व शहदा, कि जो अगर अमानतदार नेक ताजिर होगा, अत्ताजर जो सच्चा और अमानतदार ताजिर होगा, उसका हशर क़यामत के रोज़ अम्बियाए किराम के साथ होगा, सिद्दीकीन और शहदा के साथ होगा। सो द प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम सेड दैट द अर्निंग द लॉफुल और हलाल इनकम इज एन ऑब्लिगेशन आफ्टर अदर ऑब्लिगेशंस। दूसरी रिवायत एक और आई है कि इट इज़ रिपोर्टेड दैट वंस द कंपेनियन साद इब्न अबी वक्कास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आस्क्ड द मैसेंजर ऑफ अल्लाह, ओ अल्लाह मैसेंजर, प्रे फॉर मी टू अल्लाह दैट ही मेक्स मी द वन whose prayer are accepted. Upon this, the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam said, commented, O Sa'ad, make your food halal and your prayer will be accepted. Yani Hazrat Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu ne aap sallallahu alaihi wasallam se pucha, ae Allah ke paigambar, mere liye Allah se dua farma dijiye ke wo un logon mein se mujhe bana de jinki duaen qubool hoti hain. Us par aap sallallahu alaihi wasallam ne irshad farmaya, ae Sa'd, हलाल रिज़्क खाया करो, तुम्हारी दुआएं कबूल होंगी। इसका मतलब यह है कि इंसान जो खुदा न खास्ता हराम रिज़्क खाता है तो उस वक्त दुआएं कबूल नहीं होती। दूसरी हदीस में भी इसी तरह के अल्फाज आते हैं कि लोग जो है वो बहुत लाचारी के साथ हाथ उठा उठा के उनके कपड़े फटे हुए होते हैं, वो दुआएं मांग रहे होते हैं, लेकिन वो कैसे उनकी दुआएं कबूल होंगी जब उनकी खाना भी हराम का, पहनना भी हराम का, हर चीज़ हराम की हो, तो फिर उनकी दुआएं कबूल नहीं होंगी। तो इसका मतलब यह है कि दुआओं की कबूलियत के लिए हलाल खाना ज़रूरी है। दूसरी जगह यह है कि ऑन द डे ऑफ जजमेंट अ पर्सन विल नॉट बी मूव्ड फ्रॉम द प्लेस वेयर ही स्टैंड्स अंटिल ही इज आस्क्ड अबाउट द सोर्सेस ऑफ हिज इनकम एंड द वेज ही स्पेंट इट। यानी कयामत के रोज किसी भी इंसान की कदम अपनी जगह से हटेंगे नहीं जब तक कि उनसे ये ना पूछ लिया जाए, उसका जवाब ना दे दे वो कि माल उसके पास कहाँ से आया था और उसने कहाँ खर्च किया। और ये भी जैसे मैंने पहले भी जिक्र किया कि अहल्लल्लाहु अल-बैअ व हर्रम अर-रिबा, कि अल्लाह ताला ने तिजारत को हलाल करार दिया है और सूद को हराम करार दिया है। सो इस्लाम, इस्लामिक लॉ प्रोहिबिट्स रिबा इन क्लियर टर्म्स। तमाम कुरान पाक की बहुत सारी आयात हैं, अहादीस हैं कि सूद के बारे में, कि सूद का एक दिरहम जो है वो खाना किस कदर खराब है, कितना इसका गुनाह है। और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आकिल रिबा व मुकिलहु व कातिबही व शाहिदही व قال وهم سواء, कि हर अल्लाह ताला ने सूद खाने वाले, खिलाने वाले और लिखने वाले, गवाही देने वाले सबके ऊपर लानत फरमाई और फरमाया कि ये सारे बराबर हैं गुनाह। सो इट इज आवर ड्यूटी टू अबाइड बाय द डायरेक्शन गिवन बाय अल्लाह सुभान व तआला एंड हिज मैसेंजर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यह हदीस मैंने अभी आपको सुनाई कि लान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आकिल रिबा व मुकिलहु व कातिबहु व शाहिदहु व قال وهم سواء, दी हजरत इब्न जाबिर अब्दुल्लाह द प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम कर्स्ड द रिसीवर द पेयर ऑफ इंटरेस्ट द वन हु रिकॉर्ड्स इट एंड द विटनेस टू द ट्रांजैक्शन एंड सेड दे आर ऑल अलाइक इन दिस गिल्ट। इस्लामिक बैंकिंग इज द फॉर्म ऑफ फाइनेंशियल इंटरमीडिएट वेयर Islamic banks seek deposit from public based on Sharia compliant mudaraba or musharaka contract and invest these funds with Sharia compliant business under Islamic modes of finance like partnership, sale and agency. To khulasa iska ye hai ke jo Islamic bank hota hai wo ek tareeqat ek intermediate ka kaam karta hai, ek darmiyan mein ek jo samjhiye ke ek tareeqe se वो मुदारिब भी बनता है या वकील बनता है इन्वेस्टर्स का, ताकि वो इन्वेस्टर्स के पैसे आगे खर्च कर सके। मुख्तलिफ तिजारतों के तरीक़े हैं जिसके अंदर जो अरबी में हम लोग पढ़ते हैं मुराबहा या मुसावमा या इजारा या सलम या इस्तिस्ना, और इसी को अंग्रेजी में अगर आप कह दीजिए पार्टनरशिप या सेल या एजेंसी, तो ये सब चीज़ों में वो इन्वेस्टमेंट कर रहा होता है। और वो जो पैसे जो वो इन्वेस्टर से लेता है या डिपॉजिटर से लेता है, वो शरिया में दो उसके मोड्स हैं। एक मुदारबा कहलाता है, उस सूरत के अंदर ये होता है कि जब डिपॉजिटर पैसे देते हैं और बैंक सिर्फ काम करता है, यानी कि सिर्फ अपने पैसे नहीं मिलाता, और वो सूरत के अंदर वो सारा जो पैसा आता है वो आगे इन्वेस्ट कर आगे मुख्तलिफ जगहों पर तिजारतों में लगा देता है, उसको मुदारबा कहते हैं। और अगर बैंक भी अपना पैसा शामिल कर ले डिपॉजिटर्स के साथ तो वो मुशारका बन जाता है, तो फिर आगे वो पैसा जो है वो बैंक मुख्तलिफ तिजारतों में लगाता है और उससे जो रिटर्न आता है
तो उसको बेस्ड ऑन पर्टिकुलर वेटेजेस, इसका मैं इंशाल्लाह आगे बयान करूंगा, तो उसके ऊपर उसको रिटर्न दिया जाता है। Hence, Islamic banks avoid all non-Sharia compliant transactions involving riba, gharar, which is high uncertainty, and maisir, which is like gambling, and avoid investment in interest-based bonds, T-bills, speculative transactions like short sale, future sale, derivative, etc. तो इन तमाम चीजों के अंदर जो कि जैसे मैंने बताया आपको कि जिसके जरिए से सूद कमाया जाता है, सूदी इंस्ट्रूमेंट हैं, डेट इंस्ट्रूमेंट हैं, या कोई बॉन्ड्स हैं, या मिसाल के तौर पे कोई स्पेकुलेटिव ट्रांजैक्शंस हैं जैसे शॉर्ट सेल है, फ्यूचर है, डेरिवेटिव्स हैं, ये सब जो है वो शरीयत में जायज नहीं है। फर्क क्या है, कन्वेंशनल लोग कहते हैं कि भाई आप जो है ना ये इस्लामिक बैंकिंग के अंदर भी यही दफा आता है और सूदी में भी यही नफा आता है, आप कान यहाँ से पकड़े या वहां से पकड़े एक ही बात है। तो ऐसी बात नहीं है, और बल्कि ये तो काफिरों ने भी कहा था कि जो है ये हमें तो सूद तो ये जो तिजारत है यानी कि आप उधार के ऊपर जो महंगा बेचते हैं तो ये तो बिल्कुल सूद की ही एक शक्ल है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि नहीं, ऐसी बात नहीं है, अल्लाह ताला ने सूद को हराम करा दिया, लेकिन तिजारत और बैंक के जरिए से अगर आप जो कमा रहे होते हैं वो जायज है। तो इसको मैंने एक मिसाल की मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि कन्वेंशनल बैंकिंग में क्या होता है और इस्लामिक बैंकिंग में क्या होता है। कन्वेंशनल बैंकिंग में जो बैंक होते हैं वो क्लाइंट को पैसा मनी लेंडिंग करते हैं, कर्जा देते हैं, और उसके जवाब में क्लाइंट जो है वो मनी प्लस मनी यानी जो कि इंटरेस्ट होता है वो देता है। यानी 100 रुपए अगर बैंक ने कर्जा दिया और ये कहा कि 10% पे कर्जा दे रहा हूँ, तो जब वो वापस देगा तो 110 रुपए देगा। तो 10 + 10 जो है 100 + 10 जो है ये 110 हो गया, ये गोया के उसको इंटरेस्ट मिल गया। इस्लामिक बैंकिंग में क्या होता है कि बेसिकली इस्लामिक बैंक प्रोवाइड्स गुड्स एंड सर्विसेज टू द क्लाइंट एंड द क्लाइंट जस्ट प्रोवाइड्स इट्स कंसिडरेशन, उसकी जो भी एक मुआवजा है गुड्स एंड सर्विसेज का या जो भी उसकी कीमत है वो अदा करता है और वो प्राइस की शक्ल में उसको अदा होती है। इसमें किसी किस्म का कोई सूद नहीं होता, क्योंकि सूद जो होता है सिर्फ कर्जे के अंदर आप जो कोई चीज़ देते हैं और उसके ऊपर जो इजाफा लेते हैं वो होता है। लेकिन अगर आप कोई गुड्स फरोख कर रहे हैं या सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं उसके ऊपर कोई कंपनसेशन ले रहे हैं वो जायज़ है। अब आगे ये है कि शरिया कंप्लाइंट इन्वेस्टमेंट ऑप्शन इन फाइनेंशियल मार्केट, यूजुअली जो है वो क्या तरीक़ेकार होते हैं शरिया कंप्लाइंट, वो ये होते हैं कि डिपॉजिट इन इस्लामिक बैंक्स टू अर्न शरिया कंप्लाइंट हलाल रिटर्न्स, यानी कि किसी इस्लामिक बैंक में आप इन्वेस्टमेंट कर दीजिए। इन्वेस्टमेंट इन इस्लामिक म्यूचुअल फंड, जो इस्लामिक म्यूचुअल फंड्स होते हैं या यूनिट ट्रस्ट होते हैं उस पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इन्वेस्टमेंट इन शरिया कंप्लाइंट शेयर्स और इक्विटीज विच मीट द स्क्रीनिंग मेथडोलॉजी फॉर शरिया कंप्लाइंस, ऐसे शेयर्स के अंदर जो शरिया की स्क्रीनिंग के जो उसका तरीक़ेकार है उसके मुताबिक होते हैं, ऐसे शेयर्स के अंदर ऐसी जॉइंट स्टॉक कंपनियों के अंदर आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इन्वेस्टमेंट इन सुकूक, जो जायज सुकूक हैं उनके अंदर जो शरिया कंप्लाइंट बॉन्ड्स हैं उसके अंदर आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इन्वेस्टमेंट इन शरिया कंप्लाइंट रीट्स, रियल इस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट, जो रियल इस्टेट फंड्स होते हैं जो शरिया कंप्लाइंट फंड्स होते हैं तो उनके अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इन्वेस्टमेंट इन कैपिटल मार्केट ऑब्जर्विंग शरिया रूल्स ऑफ ट्रेडिंग, अगर आप कैपिटल मार्केट में कर रहे हैं मिसाल के तौर पे अगर आपकी सुकूक में कर रहे हैं या एक्विटीज में कर रहे हैं या फॉरेक्स में कर रहे हैं तो अगर वो जायज तरीके से कर रहे हैं तो और उसका जो ब्रोकर है आपको जायज तरीके से करके दे रहा है तो उस सूरत के अंदर आप उसको वो जायज होगा। वो चीजें जो हराम है शरीयत में जायज नहीं है वो ये है, प्रोहिबिटेड इन्वेस्टमेंट ऑप्शन इन फाइनेंशियल मार्केट, डिपॉजिट इन कन्वेंशनल बैंक, इंटरेस्ट बेस्ड फिक्स रिटर्न और एनी इंश्योरेंस कंपनी। कमर्शियल बैंक्स के अंदर डिपॉजिट करना और इंटरेस्ट बेस्ड फिक्स रेट के ऊपर इन्वेस्टमेंट करना ये जायज़ नहीं है। इसी तरह कमर्शियल म्यूचुअल फंड्स या हराम एक्विटीज के अंदर इन्वेस्टमेंट करना या किसी भी स्क्रीनिंग मेथडोलॉजी को फॉलो किए बगैर इन्वेस्टमेंट करना, टी बिल्स बॉन्ड्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करना या नॉर्मल कमर्शियल डील्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करना या कैपिटल मार्केट में शरिया रूल्स को अप्लाई किए बगैर इन्वेस्टमेंट करना, डे ट्रेडिंग या शॉर्ट सेलिंग या फ्यूचर्स और डेरिवेटिव्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करना ये जायज़ नहीं होता। अब यहाँ पर आ जाइए कि पाकिस्तान के अंदर जो अभी रिसेंटली रोशन ख्याल पाकिस्तानी के नाम से जो अकाउंट शुरू हुआ है उसकी क्या बेसिस है और शरिया कंप्लाइंस के हिसाब से क्या है, तो उसके बारे में खुलासा ये है कि मिजान बैंक ऑफर्स टू टाइप्स ऑफ रोशन डिजिटल अकाउंट फॉर NRPs नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानीज, RDA रोशन डिजिटल अकाउंट करंट अकाउंट बेस्ड ऑन कर्ज, ये कर्जे पर बेस्ड है, इस पर कोई रिटर्न नहीं मिलेगा। अलबत्ता बहरहाल इस पर ये कम से कम ये फ़ायदा है कि किसी किस्म की सूदी
काम का में मुआवनत का कोई गुना नहीं मिलेगा। दूसरी बात यह कि आरडीए सेविंग अकाउंट ये बेस्ड है मुदारबा पर, इस पर रिटर्न भी है, ये रेमुनरेटिव अकाउंट है, इस पर रिटर्न है, और जो भी बैंक का रिटर्न होगा वो उसके हिसाब से उसको दिया जाएगा। इन केस ऑफ आरडीए सेविंग अकाउंट कस्टमर एंटर्स इनटू मुदारबा एग्रीमेंट एंड इन्वेस्ट रबुल माल एज रबुल माल एंड बैंक्स एज मुदारिब इन्वेस्ट फंड्स इन शरिया कंप्लाइंट इन्वेस्टमेंट प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो एंड वेटेजेस आर अनाउंस्ड एट द टाइम ऑफ द स्टार्ट ऑफ द मंथ। Actual profit earned during the month will be distributed among the depositor as per the profit sharing ratio and weightages. Mizan Roshan Digital Account is approved by the Sharia Board of Mizan Bank. तो खलास यही है कि उसको मुदारबा की बेसिस के ऊपर इन्वेस्ट किया जाता है और आगे फिर बैंक जो है वो उसको हलाल तजारतों में लगाता है और पहले से अनाउंस किए हुए वेटेजेस की बुनियाद पर उसको रिटर्न डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। अब आगे है इस्लामिक नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट। तो गवर्नमेंट हैज रिसेंटली अनाउंस इस्लामिक नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट अशरिया कंप्लाइंट इन्वेस्टमेंट ऑप्शन फॉर नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानी। INPC इस्लामिक नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट इज बेस्ड ऑन मुदारबा वेयर इस्लामिक NPC कंपनी नया पाकिस्तान कंपनी विच इज SPV एक्ट एज मुदारिब टू इन्वेस्ट एंड मैनेज फंड्स फॉर NRP कस्टमर्स नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानी कस्टमर्स हु इन्वेस्ट एज रबुल माल। Islamic NPC company will invest these funds into Sharia compliant financing transaction with the Ministry of Finance and GOP, Government of Pakistan. Instead of fixed profit rate, INPC announces profit sharing ratio and weightages before each month. Actual profit earned from such investment activities during the month will be distributed among the depositors as per the profit sharing ratio and weightages. Islamic Naya Pakistan officials सर्टिफिकेट इज अप्रूव्ड बाय मिजान बैंक एंड शरिया एडवाइजरी कमेटी ऑफ स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान। तो इसका भी ये खुलासा है कि इसको एक सर्टिफिकेट इशू किया गया है मुदारबा की बुनियाद पर और उस पैसे को इन्वेस्ट किया गया है GOP के अंदर, जिसके तहत वो एक शरिया कंप्लाइंट स्कीम्स हैं तजारत की, उसके अंदर वो पैसे लगाते हैं। उसके बाद जो वहाँ से एक प्री असाइन जो शरिया के जो वेटेजेस होते हैं मुदारबा के, उसकी बुनियाद पर उसको रिटर्न दिया जाता है। It is important duty to all of us to seek halal income and earning. Haram and impermissible sources of income must be avoided at all costs. Now, for an investor, there are many Sharia compliant and permissible options of investment in Pakistan available. तो खुलासा यही है बात का कि मैं यहाँ पे बात खत्म करूँगा कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में बहुत सारे इस्लामिक बैंक मौजूद हैं। इस तरीके से बहुत सारे बैंकों की इस्लामिक विंडोज मौजूद हैं। उसके अलावा पाकिस्तान के स्टॉक मार्केट के अंदर KMI इस्लामिक इंडेक्स और KMI ऑल इस्लामिक इंडेक्स, KMI 30 इंडेक्स, KMI 100 इंडेक्स, ये शरिया कंप्लाई इंडिसेस हैं जहाँ पर इन्वेस्टमेंट आप डायरेक्टली भी कर सकते हैं थ्रू किसी बैंक के, और या अगर आप चाहें तो म्यूचुअल फंड में भी कर सकते हैं, प्रॉपर्टीज में भी कर सकते हैं, यहाँ रीड भी है। तो ये तमाम चीज़ें हैं। और जैसे इस्लामिक नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट है, इसमें अब तक जो मैंने देखा, कल मैंने उसकी जो अब तक के जो रिटर्न देखता रहा हूँ, अगरचे 7% का अप्रोक्सीमेटली कहा गया था, लेकिन ज़्यादा रिटर्न दिया गया, बाज़ोकात 9% भी दिया गया, बाज़ोकात 10% और बाज़ोकात 11% भी दिया गया। तो ये अच्छी बात है कि रिटर्न जितना अच्छा हो रहा है तो उतना दिया जाए। यही मुदारबा का एक बुनियादी अहम कॉन्सेप्ट होता है। तो अल्लाह तबारक तआला इसको कामयाब करे और इस चीज़ को और मजीद तरक्की दे। और मैं तमाम पाकिस्तानी भाइयों से और तमाम लोगों से ये गुजारिश करूँगा कि बीइंग पाकिस्तानी, बीइंग द लॉयल ऑफ पाकिस्तान, हमारा ये फरीज़ा बनता है कि अपने मुल्क की ऐसे वक्तों में मदद करें और जो जायज़ तरीक़े हैं जिस पर अच्छा रिटर्न भी है तो उस पर इन्वेस्ट करें ज़्यादा। और ये फैसिलिटी आप लोग किसी वक्त भी कहीं से भी हासिल कर सकते हैं थ्रू ऑनलाइन ट्रांजेक्शन। जज़ाकअल्लाह व आख़िरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सलाम।